लकड़हारा परिंदों में एक वाहिद परिंदा है जिसे कुदरत ने एक अलग सलाहियत से नवाजा है। दूसरे परिंदों की निस्बत वुडपेकर की चोंच इस तरह से डिजाइंड है कि सीधी खोपड़ी की हड्डी से जा मिलती है, जिससे वुडपेकर को लकड़ी जैसी सख्त सतह पर स्ट्रोक लगाते वक्त दिमाग डैमेज नहीं होता। दूसरी सूरत में लकड़हारा की सबसे गैर मामूली खसूसियात में से एक उसकी जुबान है। ये अपनी चोंच से तकरीबन 3 गुना लंबी है और इसके जिस्म के 1/3 हिस्से के बराबर है। ये लंबी इश्तियाल अंगेज जुबान अपने आप को खोपड़ी के गिर्द लपेट लेता है। वो जुबान है जो खोपड़ी से आगे आंखों के ऊपर और नथनों में आराम करती है। ये अजीब बात है कि लकड़हारे की जुबान उसकी खोपड़ी में कैसे टिकी हुई है, लेकिन ये मुवाफ़क़त उन्हीं अपनी चोटों के दौरान चोटों से अपने सर को बचाने में मदद देती है। जुबान खोपड़ी के गिर्द लपेट लेती है और बार बार चोंचों के दौरान एक इंसुलेटर और झटका जज़ब करने वाले के तौर पर काम करती है। ये उनके दिमाग को सर की शदीद चोटों से भी बचाता है, तो ये उनके दिमाग की हिफाजत में हेलमेट का काम करता है। एक वुडपेकर जब लकड़ी पर अपनी चोंच से स्ट्रोक लगाता है तो उससे इतनी फोर्स पैदा होती है जितनी एक कार 15 मील फी घंटा की रफ्तार से दीवार से टकराए। अगर इस फोर्स से कोई इंसान दीवार पर सर मारे तो मौत वाक़ई हो जाए, जबकि एक वुडपेकर 1 मिनट में 40 बार और एक दिन में 10,000 स्ट्रोक्स लगाता है। वो भी एक फोर्स से। कुदरत का कोई जवाब नहीं, लेकिन ये सब किस लिए? सबसे पहले वो एक मुर्दा दरख्त तलाश करता है और खुराक यानी नट्स के लिए सुराख करना शुरू कर देता है। हर सुराख बहुत सोच समझ कर बनाता है, क्योंकि अगर सुराख बड़ा हो तो दूसरे परिंदे बआसानी उसको चुरा सकते हैं। अगर सुराख तंग हो तो नट टूट सकता है और खराब हो सकता है। मौसम गर्मा के इख्तिताम तक वुडपेकर का खजाना जमा करने का काम खत्म हो जाता है। इस वक्त तक नट्स पक जाते हैं और दरख्त में अपनी जगह ले लेते हैं। एक बड़े दरख्त के तने में तकरीबन 50,000 नट्स जमा हो सकते हैं, जिससे परिंदे को इत्मीनान बख्श मौसम सरमा गुजारने में मदद मिलती है। बेशक अल्लाह बेहतरीन हिकमत वाला है।